अच्छा, तो राइट नाउ वी विल बी लुकिंग एट डिजीज़ एंड दैट इज़ मीज़ल्स। तो मीज़ल्स को हम डिस्कस करेंगे अब। मीज़ल्स इज़ एन इन्फेक्शियस डिज़ीज़, और इसमें जो वायरस काज़ करता है दैट इज़ आरएनए पैरामाइक्सोवायरस, एंड इंक्यूबेशन पीरियड होता है उसका 6 to 19 डेज़। मोड ऑफ ट्रांसमिशन इज़ थ्रू रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, मतलब एक पर्सन के रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट होती है थ्रू रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स। एंड क्लिनिकल फीचर ऑफ मीज़ल्स इज़ कफ होगी पेशेंट को, कोरेजा होगी मतलब रनी नोज़, कंजक्टिवाइटिस होगी, इन्फ्लामेशन ऑफ कंजक्टिवा, रेड आई पेशेंट को होगी, और कोप्लिक स्पॉट्स होंगे ऑन द टंग। तो इस तरह से पेशेंट को मीज़ल्स प्रेजेंट करती है। क्लिनिकल फीचर्स ये होते हैं। उसके अलावा स्मॉल वाइटिश स्पॉट्स होंगे जिसको एराथीमा कहते हैं बक्कल म्यूकोजा पे, एंड पैथोजेनोमिक मीज़ल्स ये है मीज़ल्स की। उसके अलावा कॉम्प्लिकेशंस मीज़ल्स की देखें तो सबसे इम्पोर्टेंट कॉम्प्लिकेशन होगी ओटाइटिस मीडिया, पेशेंट को इन्फ्लामेशन ऑफ द मिडिल ईयर कैविटी। उसके अलावा निमोनिया होगी पेशेंट को सेकंड मोस्ट कॉम्प्लिकेशन, और इंसेफेलाइटिस होगी पेशेंट को। उसके अलावा सब एक्यूट स्क्लेरोसिंग पेन इंसेफेलाइटिस SSPE होगी पेशेंट को। और मीज़ल्स डज नॉट काज कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ इन द पेशेंट्स, मतलब ये कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ काज नहीं करवाती। तो मैनेजमेंट क्या कर सकते हैं हम मीज़ल्स की? मैनेजमेंट के लिए सबसे पहले पेशेंट को सपोर्टिव ट्रीटमेंट देंगे, विटामिन ए ट्रीटमेंट देंगे, विटामिन ए कैप्सूल वंस एवरी वीक in order to prevent corneal cirrhosis, and then we will have to give normal human immunoglobulins within 6 days of exposure। और पेशेंट को प्रिवेंटिव डोज के लिए हम वैक्सीनेशन देंगे, और मीज़ल्स मम्स रूबेला वैक्सीन देंगे, और ये लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन है MMR, मीज़ल्स मम्स रूबेला वैक्सीन। इट इज़ लाइव वैक्सीन, ये देंगे पेशेंट को। तो इस तरह से हम मीज़ल्स को ट्रीट कर सकते हैं और पेशेंट की लाइफ को सेव कर सकते हैं। सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स टू मेमोराइज इज़ कफ, कोरेजा, कंजक्टिवाइटिस एंड एराथीमा। कोप्लिक स्पॉट्स होंगे पेशेंट को, और कॉम्प्लिकेशंस में ओटाइटिस मीडिया मोस्ट कॉमन होता है, और उसके अलावा निमोनिया, इंसेफेलाइटिस एंड सब एक्यूट स्क्लेरोसिंग पेन इंसेफेलाइटिस होती है पेशेंट को। तो इस तरह से मीज़ल्स को हम ट्रीट कर सकते हैं।